कई मासूमों की मौत की वजह बन चुके कोल्ड रिफ कफ सिरप को अब पंजाब में भी बैन कर दिया गया है। इंडिया टुडे से जुड़ी कमलजीत संधू की रिपोर्ट के मुताबिक राज्य के फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन ने 6 अक्टूबर को आदेश जारी करते हुए कहा कि पंजाब के सभी रिटेलर्स, डिस्ट्रीब्यूटर्स, डॉक्टर्स, अस्पताल और हेल्थ केयर संस्थान किसी भी हालत में कोल्ड रिफ कफ सिरप की खरीद, बिक्री या इस्तेमाल न करें। इस आदेश में कहा गया है कि मध्य प्रदेश सरकार की ड्रग टेस्टिंग लेबोरेटरी ने इस सिरप में डाईइथाइलिन ग्लाइकॉल नामक जहरीला केमिकल पाया है, जो कई बच्चों की मौत की वजह बना। इसी के चलते पंजाब में इस सिरप की बिक्री और इस्तेमाल पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाया गया है। सरकार ने यह कदम एहतियात के तौर पर उठाया है ताकि मध्य प्रदेश जैसी स्वास्थ्य त्रासदी पंजाब में न हो। प्रशासन ने लोगों से अपील की है कि अगर कहीं भी कोल्ड रिफ का स्टॉक दिखाई दे तो तुरंत फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन पंजाब को ईमेल के जरिए इसकी जानकारी दें। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पंजाब से पहले ये सिरप मध्य प्रदेश, कर्नाटक, केरल, तेलंगाना, राजस्थान, उत्तराखंड और तमिलनाडु में भी बैन किया जा चुका है। कोल्ड रिफ कफ सिरप के बैन होने के पीछे की कहानी शुरू होती है मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से। यहाँ एक साथ कई बच्चों की मौत की खबर आई। इन घटनाओं के बाद तमिलनाडु के कांचीपुरम की सिरेसन फार्मास्यूटिकल्स के बनाए गए इस कोल्ड रिफ कफ सिरप पर शक गहराने लगा। डॉक्टर्स को अंदेशा हुआ कि इन मौतों का कारण यही सिरप हो सकता है। सिर्फ छिंदवाड़ा के परासिया सब डिवीजन में ही 10 बच्चों की मौत दर्ज की गई थी। इसके बाद सिरप का सैंपल मध्य प्रदेश की सरकारी ड्रग टेस्टिंग लैब में जांच के लिए भेजा गया। रिपोर्ट में पाया गया कि कोल्ड रिफ में 46.28% तक डाईइथाइलिन ग्लाइकॉल मौजूद है, वही केमिकल जो कुछ साल पहले उज़्बेकिस्तान और गाम्बिया में बच्चों की मौत का कारण बना था। जांच रिपोर्ट में साफ लिखा गया, नॉट ऑफ स्टैंडर्ड क्वालिटी, यानी ये सिरप पीने योग्य नहीं है और मानव शरीर के लिए बेहद खतरनाक है। रिपोर्ट आने के बाद मध्य प्रदेश सरकार ने तुरंत कोल्ड रिफ की बिक्री पर रोक लगा दी। फिर तमिलनाडु और केरल ने भी एहतियातन कदम उठाए। 1 अक्टूबर से पूरे तमिलनाडु में इसकी बिक्री पर बैन लगा दिया गया, जबकि केरल ने भी बाजार से कोल्ड रिफ हटाने का आदेश दे दिया, भले ही संदिग्ध बैच वहां बिके ही ना हो। उधर तेलंगाना सरकार ने भी अलर्ट जारी कर जनता के लिए स्टॉप यूज का नोटिस निकाला। अब CDSCO यानी सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ने भी सख्ती दिखाते हुए देश के 6 राज्यों हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, गुजरात, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में दवा बनाने वाली यूनिट्स की रिस्क बेस्ड इंस्पेक्शन शुरू कर दी है। केंद्र सरकार ने भी सभी राज्यों को एडवाइजरी जारी की है। इसमें कहा गया है कि 2 साल से छोटे बच्चों को कफ सिरप बिल्कुल न दिया जाए। साथ ही 5 साल से ऊपर के बच्चों को भी अगर देना पड़े तो डॉक्टर की निगरानी में बहुत कम डोज और कम अवधि के लिए दिया जाए। वहीं इस कफ सिरप से बच्चों की मौत का ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट भी पहुंच गया है। वकील विशाल तिवारी ने इस बाबत जनहित याचिका दाखिल की है। उन्होंने मांग की है कि इस मामले की गहन जांच राष्ट्रीय न्यायिक आयोग या CBI के जरिए एक्सपर्ट कमेटी बनाकर कराई जाए, जिसकी निगरानी सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज करें। याचिका में ये मांग भी की गई है कि इन दवाओं में इस्तेमाल होने वाले डाईइथाइलिन ग्लाइकॉल और इथाइलिन ग्लाइकॉल जैसे रसायनों की बिक्री और निगरानी पर सख्त नियम बनाए जाएं। इसके अलावा बच्चों की मौत से जुड़ी सभी FIRs को एक साथ ट्रांसफर कर एक साथ जांच कराई जाए। विषैले सिरप बनाने वाली कंपनियों के लाइसेंस भी रद्द कर उन्हें तुरंत बंद किया जाए और उनके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई की जाए। इस खबर में फिलहाल इतना ही। इस मामले में जो भी अपडेट्स आएंगी हम आप तक यूं ही पहुंचाते रहेंगे। मेरा नाम है नेहा दिमान, कैमरा के पीछे है सचिन। देखते रहिए दी ललन टॉप। शुक्रिया।